आज मैं हेलो गाइस, मेरा नाम बेडू है और मैं दवाई लेके आया हूँ। कौन कौन सी दवाई? एक चलो बताओ कौन सी दवाई लेके आए आप? एक ये हाँ? ये किस किस चीज़ की दवाई है ये? किस चीज़ की दवाई है? किसकी दवाई है? मेरी तो नहीं, किस बीमारी की दवाई है? आपको क्या हो गया? खांसी हो रही है। खांसी हो रही है? हाँ, तो खांसी खिलौने से सही होती है कि आप खिलौना भी तो लेके आए हो? खिलौने से तो खेलता हूँ। तो दवाई लेने गए थे तो खिलौना क्यों लेके आए? मुझको अच्छा लगता है। अच्छा लगता है? हाँ, और दवाई दिखाओ अपनी, कौन कौन सी है? ये 4 दवाई। कैसे पीना है इनको? ऐसे? ढक्कन खोल के, अच्छा, ढक्कन खोल के, ढक्कन खोल के पानी पानी मिला के? इसमें पानी मिला है। इसमें पानी मिलाना? हाँ, कितना? मिला है। अच्छा, मिला है पानी? हाँ, अच्छा, ऐसे पीना है? ऐसे। पूरी दवाई पी जाओगे आप? हाँ? पूरा पी जाओगे? ना, तो इतनी छोटी दवाई है। तो गाइस, ये वेदू और मम्मा हॉस्पिटल गए थे। पैदल पैदल गए, बिना ऑटो के आए पैदल पैदल। और इनने ये देखो क्या लाया। और अभी एक चीज और ला के दिखाता हूँ, ये देखो। और साथ साथ ये रंग की गोटी भी लेके आए हैं, दिखाता हूँ, ये देखो। और कैरम भी लेके आए। और ये बहुत खेलते हैं। मैंने बस 3 चीजें बोली थी, बिस्किट, फुल्की और बैट, टेबल टेनिस वाला बैट और बॉल। ना ही ये स्प्रिंग बोली थी और केला बोला था और कैरम की गोटी भी। मगर लाया इनने बहुत सारी चीज। पहली दवाई, दूसरा कैरम नहीं, तीसरा वो दूसरा, ये तीसरा है ये। बस ये 2 चीज लाए थे। तो आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।